कभी सोचा है कि जब भी छींक आती है तो आंखें बंद क्यों हो जाती है? दरअसल जब नाक में डस्ट, परफ्यूम या कोई छोटा सा पार्टिकल्स घुस जाता है और नाक में इरिटेशन करने लगता है तो दिमाग तुरंत सिग्नल भेजता है, भाई इनको जल्दी बाहर निकालो। और फिर आती है एक जबरदस्त छींक जो उन गंदे पार्टिकल्स को बॉडी से बाहर फेंक देती है। लेकिन छींक करते टाइम आंखें बंद क्यों हो जाती है? सिंपल है, ताकि वो गंदे पार्टिकल्स आंखों में ना चला जाए। छींक इतने प्रेशर से आती है कि आंखें खुली रही तो डायरेक्ट आंखों को भी नुकसान हो सकता है। तो आंखें बंद होना एक सेफ्टी फीचर है जो बॉडी की अपनी ऑटो प्रोटेक्शन टेक्निक होती है।